Assalamu alaikum. Good morning. How are you guys? Good natural morning, guys. Oh God! वाह माशाल्लाह कितने प्यारे चूजे हैं ये। अब्दुल्ला इधर आओ बेटा, ये देखो आप भी देखो कितने प्यारे प्यारे चूजे हैं माशाल्लाह। ये इनकी मामा है, इसका नाम चुन्नू है। चुन्नू ने माशाल्लाह से 10 बच्चे निकाल लिए। चुन्नू के नीचे हमने ना 25 अंडे रखे थे, जिनमें से उसने 11 बच्चे निकाले, लेकिन अनफॉर्चुनेटली एक बच्चा जो है ना मर गया। तो बाकी रह गया 10। वाह माशाल्लाह छोटे छोटे से कितने प्यारे प्यारे से हैं। ये देखो बेटा, ये देखो ताऊ, देखो इसको सेपरेट कर रहे हैं, अब इनको हम ऊपर लेके जाएंगे। गाइस मुर्गी ने तो हमारे घर में माशाल्लाह रौनक लगा दी है। ये देखिए चेकिंग हो रही है कि कौन से बाकी जो अंडे हैं वो ठीक हैं या नहीं ठीक। तो ऐसा लग रहा है कि अनफॉर्चुनेटली बाकी अंडे ठीक नहीं है। पता क्या बात है गाइस, इंसान को जहाँ जहाँ खुशियाँ मिलती है ना, साथ उसके गम भी होता है। इन मालूसरी अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया है कि बेशक गम के साथ आसानी है। तो बस कुछ ऐसा ही सीन चल रहा है। माशाल्लाह मुर्गे ने बच्चे तो दिए हैं, माशाल्लाह इजाफा हुआ है, लेकिन इनका जो पापा है वो बहुत सख्त बीमार हो गया है, उसको रात ठंड लग गई है, नहीं वो नहीं बचेगा, तो उसको ज़िबा ही करना पड़ेगा। टन टन ये देखिए हम मुर्गे को ऊपर ले आए हैं, जहाँ पे मैं बाकी मुर्गियाँ रखी है इसको खाना शाना खिलाने के लिए। अभी मुर्गी खुद भी खाएगी और अपने बच्चों को भी खिलाना सिखाएगी। ये देखें ये मुर्गी खा रही है, साथ ही बच्चा भी चूस मारता है। माशाल्लाह अल्लाह की कुदरत है ना, हर चीज़ में जहाँ भी देखो सुबहान अल्लाह ज़रूर कहना चाहिए। अल्लाह ताला ने जो चीज़ पैदा की उसके अंदर अपनी कुदरत के नज़ारे लेके छोटू सा चलता बाहर चला जा रही है बेचारे से। सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। अल्लाह की कुदरत के नज़ारों को देख कर एक दफ़ा सुबहान अल्लाह कहने से ना, आपको पता है गाइस 70 साल की इबादत का सवाब मिलता है। तो हमारा क्या जाता है, देखिए माशाल्लाह इतना प्यारा चूज़ा है ये, इसको सुबहान अल्लाह कहेंगे कितना हमें सवाब मिलेगा। अल्लाह की बुराई को दिल में रखते हुए हम सुबहान अल्लाह कहेंगे, हमें बहुत ज़्यादा सवाब मिलेगा। वाह! सारे बच्चों को अपने नीचे लेके बैठ गई। जहाँ से खुद खा रही है वहीं से उसके बच्चे खा रहे हैं। सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। उसको अपने पाँव के नीचे दे दिए। नहीं बेटा, पाँव के नीचे नहीं दिया, बल्कि उसकी हिफाजत कर रही है। ये क्या कर रहा है? बेटे कुकू ना उसको खाना खाना सिखा रही है। और वो देखो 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 ओए एक चूजे के ऊपर उसने पाँव रख गाइस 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 एक मिनट, देखे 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 माशाल्लाह ट्रिपलेट्स हैं। ये तीनों सेम एक जैसे हैं। और चौथा थोड़ा सा डिफरेंट कलर का है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इनको ज़िंदगी से तंदुरुस्ती अता करे, में बरकत डाले। और आपसे रिक्वेस्ट है कि इनके चैनल्स को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। शुक्रिया।